हेलो फ्रेंड्स, टुडे वी विल डिस्कसिंग अबाउट दी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ऑन स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल्स। क्वेश्चन नंबर वन, मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी इज द रेशियो ऑफ, ऑप्शन ए इज करेक्ट, स्ट्रेस टू स्ट्रेन। क्वेश्चन नंबर टू, द प्रॉपर्टी बाय वर्च्यू ऑफ विच ए बॉडी रिटर्न्स टू इट्स ओरिजिनल शेप after removal of the force is called, option C is correct, elasticity. Question number 3, beyond elastic limit tensile strain, option A is correct, increases more quickly. Question number 4, the phenomenon of slow extension of materials with time under constant load is called, option B is correct, creeping. Question number 5, every material obeys Hooke's law within its, option C is correct, limit of proportionality. Question number 6, the stress at which extension of material takes place more quickly as compared to the increase in load is called, option D is correct, yield point. Question number 7, the maximum stress produced in a bar of tapering section is at, option B is correct, smaller end. Question number 8, in a composite section, the number of different materials is, option C is correct, 2 or more. Question number 9, which is the correct statement for composite section? Option A, it consists of 2 or more different materials. Option B, strain in each material is same. Option C, load on each material may be different. Option D, all of these. Option D is correct, all of these. Question number 10, the term modular ratio is the ratio of, option C is correct, elasticity of two materials. Question number 11, the ratio of the elongations of a conical bar under the action of its own weight and that of a prismatic bar of the same length is, option B is correct, 1/3. Question number 12, for a uniformly tapering circular bar of length L1, large diameter D1, small diameter D2, elongation is equal to, option C is correct, 4PL by pi E into D1, D2. Question number 13, a mild steel bar under tension shows property of, option B is correct, ductility. Question number 14, the ability of a material to resist deformation is called as, option C is correct, strength. Question number 15, the ability of material to deform without breaking is called as, option B is correct, plasticity. Question number 16, the modulus of elasticity of mild steel is approximately equal to, option C is correct, 210 GPa. Question number 17, 1 megapascal is equal to Newton per mm square. Option A is correct, 1 Newton per mm square. Question number 18, the steel used for cutting tool is, option C is correct, high carbon steel. Question number 19,
विच ऑफ द फॉलोइंग इज ए प्रॉपर सीक्वेंस? ऑप्शन बी इज करेक्ट, प्रोपोर्शनलिटी लिमिट, इलास्टिक लिमिट, यील्डिंग एंड फेल्योर। क्वेश्चन नंबर 20, इफ ए मटेरियल हैज आइडेंटिकल इलास्टिक प्रॉपर्टीज इन ऑल डायरेक्शन, इट इज सेड टू बी। ऑप्शन सी इज करेक्ट, आइसोट्रोपिक। क्वेश्चन नंबर 21, द डिटेरियोरेशन ऑफ द प्रॉपर्टीज ऑफ ए मटेरियल व्हेन सब्जेक्टेड टू रिपीटेडली अप्लाइड स्ट्रेस इज टर्म्ड एज। ऑप्शन डी इज करेक्ट, फेटिग। क्वेश्चन नंबर 22, इन एसआई यूनिट्स द यूनिट ऑफ स्ट्रेस इज। ऑप्शन ए इज करेक्ट, न्यूटन पर एमएम स्क्वेयर। क्वेश्चन नंबर 23, द यूनिट ऑफ स्ट्रेन इज। ऑप्शन डी इज करेक्ट, नो यूनिट। क्वेश्चन नंबर 24, इंटरनल रेसिस्टेंस ऑफर्ड पर यूनिट एरिया बाय द बॉडी अगेंस्ट फोर्स इज कॉल्ड। ऑप्शन ए इज करेक्ट, स्ट्रेस। क्वेश्चन नंबर 25, द डिफॉर्मेशन पर यूनिट लेंथ इज कॉल्ड। ऑप्शन डी इज करेक्ट, स्ट्रेन। क्वेश्चन नंबर 26, व्हेन ए बार ऑफ लेंथ एल एंड क्रॉस सेक्शनल एरिया ए इज रिजिडली फिक्स्ड एट द अपर एंड एंड हैंगिंग फ्रीली, देन द टोटल एलॉन्गेशन ऑफ द बार ड्यू टू इट्स ओन वेट इज। ऑप्शन बी इज करेक्ट, डबल एल स्क्वायर बाय 2 AE। क्वेश्चन नंबर 27, द मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी इज एक्सपेक्टेड टू हैव लीस्ट वैल्यू फॉर। ऑप्शन सी इज करेक्ट, वुड। क्वेश्चन नंबर 28, द मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी इज एक्सपेक्टेड टू हैव हाईएस्ट वैल्यू फॉर। ऑप्शन ए इज करेक्ट, स्टील। क्वेश्चन नंबर 29, विच ऑफ द फॉलोइंग मटेरियल्स इज मोर इलास्टिक? ऑप्शन बी इज करेक्ट, स्टील। क्वेश्चन नंबर 30, यंग्स मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी फॉर ए परफेक्टली रिजिड बॉडी इज। ऑप्शन सी इज करेक्ट, इन्फिनिटी। क्वेश्चन नंबर 31, द एरिया अंडर द स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व रिप्रेजेंट्स। ऑप्शन डी इज करेक्ट, एनर्जी रिक्वायर्ड टू कॉज फेल्यूर। क्वेश्चन नंबर 32, द यूनिट ऑफ इलास्टिक मॉडुलस इज द सेम एज दोज ऑफ। ऑप्शन ए स्ट्रेस, शियर मॉडुलस एंड प्रेशर। क्वेश्चन नंबर 33, ए ब्लॉक ऑफ स्टील इज लोडेड बाय टेंशन फोर्स ऑन इट्स टॉप सरफेस व्हाइल द बॉटम सरफेस इज हेल्ड रिजिडली, द डिफॉर्मेशन ऑफ द ब्लॉक इज ड्यू टू। ऑप्शन सी इज करेक्ट, शियर एंड बेंडिंग। क्वेश्चन नंबर 34, द मैक्सिमम एनर्जी स्टोर्ड एट इलास्टिक लिमिट ऑफ ए मटेरियल इज कॉल्ड। ऑप्शन बी इज करेक्ट, प्रूफ रिजिलियंस। क्वेश्चन नंबर 35, ड्यूरिंग टेंसाइल टेस्टिंग ऑफ ए स्मिथ स्पैन यूजिंग ए यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन, द पैरामीटर्स एक्चुअली मेजर इंक्लूड। ऑप्शन डी इज करेक्ट, लोड एंड एलॉन्गेशन। क्वेश्चन नंबर 36, द स्ट्रेस एट विच ए मटेरियल फ्रैक्चर्स अंडर लार्ज नंबर ऑफ रिवर्सल्स ऑफ स्ट्रेस इज कॉल्ड। ऑप्शन ए इज करेक्ट, एंड्यूरेंस लिमिट। क्वेश्चन नंबर 37, डक्टाइल फ्रैक्चर इज डिफाइंड एज वन फॉर विच द प्लास्टिक डिफॉर्मेशन बिफोर फ्रैक्चर। ऑप्शन डी इज करेक्ट, इज मच लार्जर देन द इलास्टिक डिफॉर्मेशन। क्वेश्चन नंबर 38, ए टेस्ट स्पेसिमेन इज स्ट्रेस्ड स्लाइटली बियॉन्ड द यील्ड पॉइंट इज देन अनलोडेड, इट्स यील्ड स्ट्रेंथ विल बी। ऑप्शन ए इज करेक्ट, डिक्रीज।